तो दोस्तों ये पवनदीप राजन का जो अभी भी साउंड चेक हो रहा है, जो काफ़ी मस्त करके नज़र आ रही है और एक से बढ़कर परफॉर्मेंस देती हुई नज़र आ रही है। तो इस वीडियो आपको देखने में कितना एक्साइटेड लगता है ये पवनदीप राजन का, तो अपना राय नीचे कमेंट बताना भूलिए दोस्तों। बताने वालों की इस चैनल पर आपको पवनदीप राजन से और अरुणिता कांजीलाल से एक से बढ़कर परफॉर्मेंसिंग वीडियोज हर वीडियो में इस तरीके की वीडियो आपको देखने में अच्छा लगा पवनदीप राजन का, तो अपना राय नीचे और बताना भूलिए दोस्तों। बताने वालों की चैनल पर आपको पवनदीप राजन से और अरुणिता कांजीलाल से हर एक न्यूज़ से न्यू अपडेट वीडियो जो हर एक रोमांटिक वीडियोज आपको चैनल पर मिलते रहेंगे। तो वीडियोज आपको देखने में अच्छा लगा पवनदीप राजन का और अरुणिता कांजीलाल का, तो अपना राय नीचे को बताना भूलिएगा। फिलहाल के लिए मिलते हैं, तब तक के लिए तो वाचिंग फॉर अपडेट्स सब्सक्राइब।